अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हम ट्रैक्टर लेकर आ चुके हैं। अपने खेती में हल करना है क्योंकि खेती का सीज़न आ चुका है। अभी तला वगैरह लोग डाल रहे हैं, धान बो रहे हैं और इंशाअल्लाह 1-1.5 महीना में धान लगाना शुरू हो जाएगा। चावल का पौधा लगाना शुरू हो जाएगा। तो अभी देख सकते हैं आप हम किस तरह ज़मीन को जोत रहे हैं, किस तरह हल करें ट्रैक्टर में। देखें कितना जल्दी से हो जाएगा। पहले के ज़माने में जो है ना बैल गोरू से लोग हल किया करते थे तो बड़ी मुशक्क़तें होती थी, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह कितनी आसानी के साथ लोग जो है ना हल कर रहे हैं। और आसानी के साथ में धान का जो काम है ना, इसका अमल को जो घंटों के काम होते थे वो चंद मिनटों में हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए किस तरह से नंगल हो रहा है ट्रैक्टर।
ওই উপরটা আরেকবার এগুলা কি বলে যে জেসিবি চলিয়েছিল না ডম্ফর সব হয়তো এরকম ঢোড়া উঁচা ঢোড়া সমান বিল করলো ডালা আনি কেন না ডালা কত আনি থাকবো তাইলে এটা এটা এটাটুকু মারি দে আর কি যতটা হোক গাছতলটাই হবে নাকি আমি হবে আরে ট্রাক্টর না তো হাল বাইন দিলে আরেকবারকে কাদা খনকে সমান হয়ে যাবে জল পাই মাঠে লড়মো হয়েছে নাইলে এটা মন মানিয়ে যাবে ছিটকিটা লাগবে না